ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے جس کے معاملات ابھی تک جاری ہیں۔ ابھی تک جو اطلاعات آئی ہیں تو 21 افراد، جن میں سے بہت سے بچے بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ اس پر پورے پاکستان میں غم کا اظہار کیا گیا ہے۔ ہماری خواہشات اور دعائیں لواحقین کے ساتھ ہیں، اور اب ضرورت اس بات کی ہے کہ جو لوگ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں، اور یہ صرف مری میں نہیں ہے، یہ گلیات کے علاقے میں بھی یہی کیفیت ہے، ابھی تک کوئی امدادی ٹیمیں نہیں پہنچ سکی ہیں۔ صرف مقامی افراد جو سڑک کے نزدیک رہتے ہیں وہ اپنی کوشش سے وہاں پہنچ رہے ہیں، اور جو مدد ہو سکتی ہے وہ کر رہے ہیں۔ یہ ایک اتنی بڑی ناکامی ہے حکومت کی، اظہار تو ہم بعد میں کریں گے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ حکومتی وزراء اس وقت بھی مدد کر رہے ہیں، صرف سڑکوں پر کھڑے ہو کر فوٹو بنا کر سوشل میڈیا پر بھیج رہے ہیں، پریس کو بھیج رہے ہیں، اور جو متاثرین ہیں، جو لوگ جہاں بحق ہوئے، ان کو الزام دے رہے ہیں کہ ان کی غلطی سے یہ حادثہ پیش آئے، یہ سامنے آیا۔ یہ بدنصیبی ہے کہ جب حکمران اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے متاثرین پر الزام ڈالنا شروع کر دیں۔ ایک حکومت کی سوچ کی ناکامی ہے، ایک حکومت کی عوام کے حالات سے بے خبری کی داستان ہے، اور یہ بدنصیبی ہے اس ملک کی کہ آج ایسے لوگ اس ملک میں حکمران ہیں جن کو عوام کی پرواہ نہیں ہے، جن کو جو لوگ مشکل میں ان کی پرواہ نہیں ہے، ان کی مدد کرنے کے بجائے ان کو الزام دے رہے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں 2 دن پہلے سرکار نے شاباش دی راولپنڈی کی انتظامیہ کو کہ انہوں نے انتظام بڑا اچھا کیا ہے۔ آج کہتے ہیں کہ ہمیں خبر نہیں تھی کہ یہ معاملہ پیش آیا ہے۔ یہ جو وزیر داخلہ اور وزیر انفارمیشن ہے، ان کے بیان موجود ہیں کہ ہم پوری طرح ہر حالت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ وہی مری ہے جہاں پر ہر سال برف پڑتی ہے۔ شہباز شریف صاحب خود 10 سال جو 2008 سے لے کر 18 تک ہر سال کئی میٹنگز مری آ کر خود کرتے تھے کہ جب ایسے حالات ہوں تو ان کا کیسے مقابلہ کیا جائے۔ پلان تیار کیا جاتا تھا، کس طرح برف میں پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالا جائے گا، کس طرح ان کو امداد کی جائے گی، کس طرح سڑک کو کلیئر کیا جائے گا، اور ہر سال ایسے ہی معاملات سے نپٹا جاتا تھا۔ اس سال تو این ڈی اے میں ہفتہ پہلے اطلاع دے چکی تھی کہ ریکارڈ برف باری ہوگی، اس کے لیے تیاری کریں۔ محکمہ موسمیات بتا چکا تھا، لیکن پنجاب حکومت اسلام میں عثمان بزدار چلاتا ہے۔ چلانے والا یہاں سے چند قدموں پر ملک کا وزیر اعظم عمران خان بیٹھا ہوا ہے۔ آج ذمہ داری قبول کریں، کہیں کہ ہم ناکام ہوئے، اظہار ہمدردی کریں، لواحقین کی مدد کریں، لوگوں کو الزام مت دیں۔ یہ معاملے جھوٹ سے نہیں چھپ سکتے، یہ آپ کی غفلت ہے، اس کا اعتراف آپ کو کرنا پڑے گا۔ اور آج ہم ٹی وی پریس کانفرنس نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن جو اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہے کہ جو لوگ پھنسے ہیں ان کو نکالنے کی کوشش تو کریں۔ اس وقت تک کوئی انتظامیہ کے لوگ وہاں نہیں پہنچ پائے۔
अरबों रुपए की मशीनरी मरी में मौजूद है जो शहबाज शरीफ साहब ने दी थी। आज को चलाने वाला कोई नहीं है, कोई प्लान नहीं है। ये बदनसीबी है। मुकामी लोगों से अपील की है कि जो मदद वो कर सके वो करेंगे, और वैसे भी करते हैं, हर साल करते हैं। ये मरी और गलियात की रवायत है कि हमने हमेशा मुश्किल में लोगों की मदद की, अपनी जान पर भी खेल कर की। लेकिन जब इंतजामिया गफलत बरत रही हो तो मुकामी लोग तो सिर्फ अपना रोल ही अदा कर सकते हैं। तो आज इन हुक्मरानों को हिसाब देना होगा, इन हुक्मरानों को पाकिस्तान के अवाम को बताना होगा कि ये गफलत क्यों बढ़ती गई, इसके जिम्मेदार कौन हैं, और वो उनको सजा देनी पड़ेगी। लेकिन हम जानते हैं कि जो कसूरवार हैं वो इन ऐवानों में बैठे हैं। कसूरवार इमरान खान है, कसूरवार उस्मान बुज़दार है, कसूरवार इनकी नाकामी है, इन हुकूमतों की नाकामी है, जिनको अवाम की परवाह नहीं है, सिर्फ अपनी हुक्मरानी को तूल देने के लिए बैठे हैं। जनाब तो इतला मिल चुकी है, अल्लाह ना हो, लेकिन खदशा है कि जितनी तादाद में गाड़ियां फंसी हैं और लोग फंसे हैं, और सिर्फ मरी में नहीं, जहां तक अभी मुकामी एसी और डीसी भी नहीं पहुंच पाए, वहां पर जो हालात हैं, अल्लाह करे कि वहां भी कोई नुकसान ना हो, लेकिन खदशा है कि ये तादाद बढ़ सकती है। जी, इसमें तो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। ये जो हमारे वजीर साहब ने सुबह स्टेटमेंट दी है टीवी पे, वो नहीं है। शेख रशीद को ये भी नहीं पता कि ये जो कैजुअलिटीज हुई हैं वो किस जगह पे हुई हैं, और जो बड़ी अप्रोचेबल जगह है नथै गली, वहाँ अभी 1:30 बजे तक हमने कोशिश की थी वहाँ पहुंचे, लेकिन क्योंकि मरी वाली रास्ता बंद था इस साइड से, और जो सेंट्रल एरियाज हैं जहाँ से लिंकेज हैं, वहाँ भी अभी तक कोई सड़क जो मुकामी गलियात रोड को लिंक करती है वो अभी तक खोलने में नाकाम हो चुके हैं। तो एबटाबाद वाली साइड से बड़े इजीली ये इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की जा सकती थी। कल शाम से हम कह रहे हैं कि टूरिस्ट को रोका जाए, लेकिन इमदादी कार्रवाई कल से शुरू नहीं हुई। आज नथै गली कालाबाग से लेके और ये बाड़ियां तक सड़क बंद है। हमें खदशा है कि टूरिस्ट हैं वो फंसे हुए हैं। अभी तक इंतजामिया के पास कोई अदाद शुमार नहीं है। अभी तक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की इमदादी कार्रवाई वहां शुरू नहीं की गई। ये 1:30 बजे की रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूं, और लोग अपनी मदद आप के तहत जो बर्फ के नीचे गाड़ियां फंसी हैं उन लोगों को निकाल के अपने घरों में लेके जा रहे हैं। हमारा मुतालबा है फौरी कि जब पहले प्रिडिक्ट किया जा चुका था 4 दिन शदीद और उस बर्फबारी के हवाले से टूरिस्ट और मुकामी आबादी को महफूज बनाने के लिए कोई किसी किस्म के इक़दामात सूबाई हुकूमत ने नहीं किए। और मैं समझता हूँ अल्लाह न करे कि ये इन आदाद व शुमार में इजाफा हो, लेकिन लगता यह है कि बहुत से लोग अभी तक जो 24 किलोमीटर का रास्ता है, जहाँ तक हुकूमत की रसाई नहीं है, मीडिया की रसाई नहीं है, में को आफतज़दा सूबाई हुकूमत करार दे। गुज़श्ता 3 सालों से बिजली नहीं है इलाकों में। जो जंगल के नज़दीक मुकामी आबादी है वहाँ बड़े बड़े दरख्त घरों पे गिरे हैं, उसकी बहुत सारी फुटेजेस अभी वीडियो हमने वायरल भी की हैं। बिजली का निज़ाम तीसरा दिन है दरम बरम हो चुका है। लोगों की जिंदगी गुजारना मुश्किल है। खुराक की कमी शिद्दत से लोग उसका सामना कर रहे हैं, और चौथा दिन है हुकूमत को इन्फॉर्म करने के बावजूद किसी किस्म की कोई इकदामात नहीं किए गए। मैं आज की बात आप करता हूं कि सुबह से लेके 1 बजे तक डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद वो किसी को नहीं मिले, क्यों उनको इन्फॉर्म किया जा सके यहाँ ये सूरत हाल है। तो शायद हमारे वज़ीर आला साहब वो कम होश में होते हैं, जब बात करते हैं ऐसी बात करते हैं कि वो किसी में नहीं आती। तो कोई
खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने आज होटलों में लोग स्याह हमारे हैं वो मैसूर होकर रह गए हैं। वहाँ खुराक का भी मसला है, बहुत से लोगों से हमारा टेलीफोनिक रब्ता है। तो ये सूरत हाल है गलियात की, और किसी की कोई जी देखें, प्लान मौजूद है। मैंने बताया हर साल प्लानिंग होती है, इसका एक निज़ाम है। गाड़ियां फंसती हैं, गाड़ियों को अलहदा किया जाता है, सड़क खोली जाती है, उससे मामला तय होता है। यहाँ तो किसी ने परवाह ही नहीं की। गाड़ियां जब फंस गई उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते, फिर तो बर्फ हटाने वाली मशीनरी वहां पर जा नहीं सकती। उसके हमने 6-7 साल पहले शहबाज साहब खुद यहाँ पर सड़कों पर गए, हम भी साथ थे, MNA MPA तमाम उस इलाके के लोग साथ थे, और हमने गाड़ी गाड़ी जाकर लोगों को हमने जो भी मदद हो सकती थी वो की, और 6 घंटे में सारा मामला क्लियर हो गया था। वो बातें अपनी जगह पर हैं। आज जरूरत इस बात की है कि हुकूमत के तमाम करके जो लोग मुश्किल में हैं उनकी मुश्किल दूर की जाए।